हेलो दोस्तों, तो देखिए मैं इसका फ़िल्टर रिमूव कर रहा हूँ और आप देखते रहिए। और ये देखिए, जैसे ही मैंने फ़िल्टर रिमूव किया तो क्या हुआ, बने रहिए। देखिए, ये मैंने फ़िल्टर हटाया और देखिए इसमें से कितना बड़ा ब्लास्ट जैसा हुआ, क्योंकि इसमें ऑयल चोक था और थोड़ा गैस भी अटकी हुई थी। तो देखिए, बहुत सावधानी से आप काम कीजिए फ्रिज के काम में, जल्दबाजी बिल्कुल ना दिखाएं। मैंने पहले गैस वैसे उड़ा दी थी, लेकिन फिर भी उसमें हल्का